गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, टुडे आई एम गोइंग टू स्टार्ट अल्टीट्यूड्स एंड ऑर्थो सेंटर ऑफ ए ट्राइंगल। अल्टीट्यूड, फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल डिस्कस व्हाट डू यू मीन बाय अल्टीट्यूड। After that, we will discuss orthocenter and its properties. What do you mean by altitude? An altitude of a triangle is the line segment from a vertex of the triangle perpendicular to the opposite side. Altitude किसी भी ट्रायंगल का एक लाइन सेगमेंट होता है जो वर्टेक्स से अपोजिट साइड्स पर परपेंडिकुलर होता है। इट मीन्स अल्टीट्यूड इज अल्टरनेटिवली नोन एज परपेंडिकुलर। एवरी ट्रायंगल हैज थ्री अल्टीट्यूड्स, one from each vertex. Every triangle has three altitudes. Why? Three sides. Triangle has three sides and three vertices. Therefore, three altitudes. Because from a vertex to the opposite sides is a line segment that is perpendicular. And that is altitudes. That is why a triangle has three altitudes from each vertex to the opposite side. See the figure and we will understand one by one. Draw a figure, draw a triangle ABC. I have drawn three types of triangle, 1, 2, 3. First triangle is known as acute angled triangle. Second one is right angled triangle. And third one is obtuse angled triangle. So we will understand altitudes. In figure 1, first figure, second figure, third figure. In figure 1, triangle ABC is an acute angle triangle and AL is the altitude, vertex and its opposite sides BC, and this line segment is known as altitude and it is perpendicular. AL is perpendicular to BC 90 degree, that is known as altitude. In the second figure, triangle ABC is a right triangle, right angled at B. In this case, AL is the altitude where L coincides with B. ABC in which AL perpendicular to side BC. It means L coincides with B. It means AB perpendicular या AL perpendicular to BC. That is known as altitude. Perpendicular means altitude. In the third figure, this is an obtuse angle triangle. This angle is more than 90 degree but less than 180 degree. That is why this triangle is obtuse angle triangle. In figure 3, in this figure,
ए बी सी इज एन ऑब्ट्यूज एंगल ट्राइंगल सच दैट एंगल बी इज ऑब्ट्यूज एंगल बी इज ऑब्ट्यूज एंड ए एल ए एल इज द अल्टीट्यूड ए एल इज द अल्टीट्यूड फ्रॉम ए ए एल इज परपेंडिकुलर टू ए एल परपेंडिकुलर टू द लाइन कंटेनिंग द साइड बी सी ए एल किस लाइन पर परपेंडिकुलर है बी सी पर बी सी के बढ़ाए हुए साइड पर परपेंडिकुलर है क्योंकि परपेंडिकुलर बी सी के अंदर नहीं हो सकता है तो बी सी इज द सरफेस एंड इट्स एक्सटेंडेड सरफेस इज एल सी इट मीन्स इट ट्रीटेड एज सरफेस बी सी दैट इज वाई ए एल परपेंडिकुलर टू बी सी एंड इट इज ऑल्सो एन अल्टीट्यूड नेक्स्ट टॉपिक इज ऑर्थो सेंटर ऑर्थो सेंटर को समझने से पहले हम लोग उसके डिफिनेशन को जरा देख लें द पॉइंट ऑफ कनकरेंस द पॉइंट ऑफ कॉनकरेंस ऑफ द एल्टीट्यूड ऑफ ए ट्राइंगल इज कॉल्ड ऑर्थो सेंटर ऑफ ए ट्राइंगल कनकरेंस जैसा कि मैंने डिस्कस किया कि एवरी ट्राइंगल हैज थ्री अल्टीट्यूड्स इट मीन्स जब तीनों एल्टीट्यूड्स जिस पॉइंट पर मिलेंगे क्वाइंसाइड करेंगे एक पॉइंट पर मिलेंगे दैट पॉइंट ऑफ कनकरेंस इज नोन एज ऑर्थो सेंटर ऑफ ए ट्राइंगल सी द फिगर एंड अंडरस्टैंड ऑर्थो सेंटर ट्रायंगल एबीसी इन विच ए क्यू बी आर एंड सी पी इज द अल्टीट्यूड देयरफॉर वी कैन से दैट ए ट्रायंगल हैज थ्री अल्टीट्यूड्स फ्रॉम द वर्टेक्स टू ऑपोजिट साइड्स दिस लाइन इज परपेंडिकुलर टू ऑपोजिट साइड्स ओके एंड द पॉइंट ऑफ कंकरेंस तीनों अल्टीट्यूड के पॉइंट ऑफ कंकरेंस को हम लोग क्या बोलेंगे ऑर्थो सेंटर सो टी इज द पॉइंट ऑफ कंकरेंस इट इज नोन एज ऑर्थो सेंटर ऑफ ट्राइंगल एबीसी नाउ वी विल अंडरस्टैंड प्रॉपर्टीज ऑफ altitudes and ortho center of a triangle pehla property the altitudes of an equilateral triangle are equal as we know that equilateral triangle ke tino sides equal hote hain that is why altitudes are also equal properties number 2 the altitudes drawn on equal sides of an isosceles triangle are equal we know that also any two sides of an isosceles triangle are equal so altitude drawn from vertex to opposite sides equal opposite sides is known are also equal so altitudes drawn on equal sides of an isosceles triangle are also equal properties number 3 The ortho center of an acute angled triangle lies in the interior of the triangle.
हम लोग पीछे डिस्कस कर चुके हैं। एक्यूट एंगल ट्रायंगल में ऑर्थो सेंटर ट्रायंगल के अंदर होते हैं। आप इसी फिगर को ले, दैट इज एक्यूट एंगल ट्रायंगल इन विच ऑर्थो सेंटर इज इंटीरियर ऑफ द ट्रायंगल। सो वी कैन से दैट ऑर्थो सेंटर ऑफ एन एक्यूट एंगल ट्रायंगल लाइज इन द इंटीरियर ऑफ द ट्रायंगल। पॉइंट नंबर फोर, द ऑर्थो सेंटर ऑफ ए राइट ट्रायंगल, द ऑर्थो सेंटर ऑफ ए राइट ट्रायंगल इज द वर्टेक्स एट द राइट ट्रायंगल। ऑर्थो सेंटर राइट ट्रायंगल में कहां होता है? वर्टेक्स एट द राइट एंगल, जहां पर 90 डिग्री बनता हुआ दिखेगा उसी पॉइंट पर वो क्या होगा? ऑर्थो सेंटर होगा। इट मींस सी दैट इज राइट एंगल ट्रायंगल इन विच परपेंडिकुलर इन विच 90 डिग्री इज हियर, दैट इज व्हाई दिस वर्टेक्स इज 90 डिग्री एंड दिस वर्टेक्स इज ऑल्सो नोन एज ऑर्थो सेंटर ऑफ द ट्रायंगल। दैट इज व्हाई वी कैन से दैट द ऑर्थो सेंटर ऑफ ए राइट ट्रायंगल इज द वर्टेक्स एट द राइट एंगल। ओके, प्रॉपर्टीज नंबर फाइव, द ऑर्थो सेंटर ऑफ एन ऑब्ट्यूज एंगल ट्रायंगल, ऑर्थो सेंटर ऑफ एन ऑब्ट्यूज एंगल ट्रायंगल लाइज इन द एक्सटीरियर ऑफ द ट्रायंगल। ऑब्ट्यूज एंगल ट्रायंगल में ऑर्थो सेंटर कहां होता है? बाहर होता है। सी द फिगर, दैट इज ऑब्ट्यूज एंगल ट्रायंगल इन विच ऑर्थो सेंटर इज आउटसाइड द ऑब्ट्यूज एंगल ट्रायंगल। सो द ऑर्थो सेंटर ऑफ एन ऑब्ट्यूज एंगल ट्रायंगल लाइज इन द एक्सटीरियर ऑफ द ट्रायंगल। Now we will discuss fill in the blanks of worksheet 6 with the properties of altitudes and ortho center of a triangle. We can fill the blanks. Question number 1. An altitude of a triangle is a dash from a vertex dash to the opposite sides. The altitude of a triangle is line segment. एल्टीट्यूड क्या होता है? लाइन सेगमेंट। और ये लाइन सेगमेंट कहां से कहां तक होता है? फ्रॉम ए वर्टेक्स टू द ऑपोजिट साइड्स, बट इट इज परपेंडिकुलर। टू द ऑपोजिट साइड्स, यानी एल्टीट्यूड मींस परपेंडिकुलर। Question number 2. The point of concurrence of the altitudes of a triangle is called its. जहां पर तीनों altitudes मिलते हैं, that point of concurrence is known as ortho center. Ortho सेंटर। सी क्वेश्चन नंबर 3, इन ए राइट ट्रायंगल द ऑर्थो सेंटर इज एट वर्टेक्स
वर्टेक्स ऑफ द राइट एंगल। राइट ट्राइंगल में जहां पर 90 डिग्री बनता है, जिस पॉइंट पर 90 डिग्री बनता है, उस वर्टेक्स को ही ऑर्थो सेंटर हम लोग कहते हैं। क्वेश्चन नंबर 4। द एल्टीट्यूड्स ड्रॉन ऑन इक्वल साइड्स ऑफ एन आइसोसेलेस ट्राइंगल आर 1। हम लोग डिस्कस कर चुके हैं अल्टीट्यूड्स जो इक्वल साइड पर ड्रॉ किया जाता है, आइसोसेलेस ट्रायंगल के इक्वल साइड्स पर अगर ड्रॉ किया जाता है अल्टीट्यूड्स, वो इक्वल होते हैं। एंड लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 5। द थ्री अल्टीट्यूड्स, एज वी नो दैट ए ट्रायंगल कंटेन्स थ्री अल्टीट्यूड्स, सो थ्री अल्टीट्यूड्स ऑफ एन इक्विलेटरल ट्राइंगल आर ऑल्सो इक्वल। इक्विलेटरल ट्राइंगल के तीनों साइड इक्वल होते हैं, इसीलिए तीनों अल्टीट्यूड भी इक्वल होंगे। ओके, थैंक यू।